ये मेरा फार्म है, प्लाट है, जिसके अंदर मैं अलग अलग टाइप के पौधों को ग्रो करता हूँ। सबसे पहले मैं आपको पौधे दिखाता हूँ कौन कौन से मैंने लगा रखे हैं। ये है आम का पेड़, जो लगभग 1.5 साल का है। 1.5 साल हो गए इसे लगे हुए, जो कि अभी अच्छा ग्रो कर रहा है। और यहाँ पर मैंने लगाए हैं टमाटर, छोटे छोटे हरे, अभी धीरे धीरे पकेंगे। यहाँ पर भी टमाटर है, जो कुछ लाल भी हो चुके हैं, जो कि बाज़ार के टमाटरों से, दवाइयों वाले से बहुत ज़्यादा हेल्दी है। ये एक और आम का पेड़ है, ये एलोवेरा है, जो कि अब धीरे धीरे ग्रो कर रहा है। ये एक नीम का पेड़ है, जिसकी हाइट बहुत ज़्यादा हो चुकी है। ये एक और आम का पेड़ है, 3 आम के पेड़ लगाए हैं। इस पे छोटे छोटे या आमी आ चुकी है। और यहाँ पर बेल लगाई है तरबूज की, खरबूजे की, खीरों की। और ये जामुन का पेड़, जो कि 2-2.5 साल का हो चुका है और लगभग 5-6 साल में फ्लावर और जामुन देगा। और यहाँ पर एक अमरूद का पेड़ है, अमरूद के पेड़ में भी अमरूद आ चुके हैं। ये भी धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है, इसकी भी हाइट। और ये शीशम भी है यहाँ पर। जामुन का ये दूसरा पेड़ है, जो कि ज़्यादा हाइट इसकी हुई नहीं है। यहाँ पर बेल लगाई गई है खीरे की, खरबूजे की, तरबूज की, जिनमें रोज़ पानी देना बहुत ज़रूरी है। ये देखो, ये शीशम है, जो यहाँ पे बिल्कुल इन छोटे छोटे पौधों को छाया देने का भी काम कर रही है। और यहाँ पर एक पापड़ी का पेड़ है, जो अभी पतझड़ होने के बाद दोबारा इसमें पत्ते आ चुके हैं। यहाँ एक नीम का पेड़ है। और यहाँ पर मैंने प्याज लगाए हैं, प्याज, ओनियंस। और यहाँ पर लहसुन लगाए गए हैं। लहसुन, कल कुछ लहसुन निकाले भी थे, लहसुन लगाए गए यहाँ पर। ये एक अमरूद का पेड़ है एक और, ये रहा अमरूद। इस पे भी धीरे धीरे फ्लावर आ रहे हैं, ये देखिए, छोटे छोटे। और वहाँ पर ईख लगाई गई है, गन्ने। वीडियो क्वालिटी थोड़ी ख़राब है। यहाँ टमाटर है, ये देखिए कितनी अच्छी ग्रोथ है इनकी। ये देखिए गाइस, बिल्कुल अच्छे तरीके से यहाँ पर प्याज लगाए गए हैं। ये देखिए प्याज। आप भी ऐसे ही अपने खाली पड़ी कहीं जगह पर सब्जियां ग्रो करें, जो कि हेल्दी है मार्केट के कंपैरिजन में। ये देखो बहुत सारे प्याज लगाए गए हैं। ये टमाटर, यहाँ पर भी टमाटर के पौधे हैं, अमरूद के पौधे हैं। और यहाँ पर घिया की बेल है, ये देखिए छोटी सी घिया लग भी चुकी है इस पे। और यहाँ पर ईख है, जो गन्ने, जिसे आप आम भाषा में बोलते हैं गन्ने। और आपको दिखाता हूँ बैंगन, ये देखिए गाइस, बैंगन का पौधा। और ये है बेरी, जो सीज़न में बहुत सारे बेर देती है और अब दोबारा से काट दी गई है ताकि दोबारा से ग्रो हो सके। और ये एक नींबू का पेड़ है, नए नए पौधे, नए नए बीज आ चुके हैं, नई नई पत्तियां आ चुकी है। और ये पूरे प्लाट का टूर है, आपको धीरे धीरे दिखाऊंगा कैसे सब्जियां ग्रो करते हैं, क्या इनके बेनिफिट्स हैं।